नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। यहाँ पर आप देख रहे होंगे हमारे पास है मैकेनिकल कीबोर्ड। इसकी सफाई यहाँ पे चल रही है, इसमें डस्ट चली जाती थी। ये आप देख सकते हैं, ये यहाँ पे जो इसके बटन हैं, ये जो आधे नहीं लगे हैं वो सफाई होने गए हैं, और बाकी जो लगे हुए हैं वो ऑलरेडी साफ़ हो चुके हैं और मैंने लगा दिए। अपना जॉयस्टिक है वायरलेस वाला, ये आप देख सकते हैं। रेड गियर का यहाँ पे जो ये जॉयस्टिक है, काफ़ी अच्छा जॉयस्टिक है, और इसकी यहाँ पे जो क्वालिटी है बटन की वो काफ़ी अच्छी है। और यहाँ पे इस तरीके से हमारा कीबोर्ड साफ़ हो रहा है, ये आप देख सकते हैं। ये कीबोर्ड के बटन रखे हुए हैं, इस तरीके से हम साफ़ कर रहे हैं इसको। और मैकेनिकल कीबोर्ड है, काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है। मैंने कितने का ये लिया था, तो मुझे ये पड़ा था 204 समथिंग, इतना मुझे पड़ा था ये 2400 समथिंग का। बाकी आप ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ही ट्राई कर सकते हैं, आपको 2000 में मिल जाए, हो सकता है। बाकी जॉयस्टिक मुझे पड़ा था ये 1400 रुपये का। अभी यहाँ पर जो ये 1700-1600 रुपये का आ रहा है, तो आप देख लीजिए अपने हिसाब से जो आपको यहाँ पे ठीक लगे। वीडियो पसंद है, वीडियो शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे की वीडियोज़ में लेकर आता रहूँगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।